भाई क्या सही में छींक रोकने से इंसान की मौत हो सकती है? तो देखो, पहले ये समझना पड़ेगा छींक आती ही क्यों है। जब भी हमारी नाक में डस्ट पार्टिकल और जंग से घुस जाते हैं तो ब्रेन के पास सिग्नल जाता है कि इन्हें बाहर निकालना है। तो ब्रेन छींक की मदद से जंग को बाहर निकाल देता है। अब देखो, जब भी हमें छींक आती है तो वो 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से आती है। मतलब इतना ज्यादा फोर्स और प्रेशर लगता है, और फिर तुमने छींक रोकी तो ये प्रेशर तुम्हारे अंदर ही रह जाएगा, जिससे तुम्हारे गले में छेद हो सकता है और कान के पर्दे फट सकते हैं। आंखों की नसें एकदम लाल होकर फूल सकती हैं। ब्रेन में इन्फेक्शन हो सकता है, पर मरोगे नहीं।